आप सभी दोस्तों का स्वागत है। आज हम हिचकी की बीमारी के बारे में बात करेंगे और इसके क्या क्या लक्षण हैं, इस रोग को रोकने के लिए कौन कौन सी दवा उपयोग में ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। हिचकी, जिसको हम इंग्लिश में हिक्कप्स बोलते हैं। हिचकी हमारे शरीर का एक रिफ्लेक्टिव एक्शन यानी कि प्रतिवर्धी क्रिया होती है। हमारे एब्डोमेन में डायाफ्राम कि मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन इर्रेगुलर हो जाने से हमें हिचकी आती है या हिक्कप्स आती है। ज़्यादातर केसेस में यह 2 या 4 बार होती है, लेकिन कभी कभी यह लगातार 1 घंटा या 2 घंटा से इससे ज़्यादा भी हो सकती है। आइए अब इसके जानते हैं कॉजेस यानी कि कारण। एल्कोहलिक यानी कि शराब या अत्यधिक कार्बोनेटेड फ्लूइड का सेवन करने से भी हो सकती है हिचकी। ओवर डाइट या अधिक भोजन करने से भी हिचकी हो सकती है। खाना जल्दी खाने से भी हिचकी आने लगती है। स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन करने से भी हिचकी आने लगती है। अत्यधिक तनाव या उत्तेजना अथवा स्मोकिंग आदि से हो सकती है। इसके अलावा कई बार गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल कंडीशन ख़राब होने पर भी हिचकी आती हैं। कॉन्स्टिपेशन ज़्यादा होना, इससे भी हिचकी आती हैं और इससे संक्रमण होने पर भी हिचकी आने लगती हैं। किसी नर्व का डैमेज होने के कारण भी हिचकी आने लगती हैं, अथवा कई बार कुछ दवाओं का सेवन करने से भी हिचकी का कारण हो सकता है। तो आइए अब इसके जानते हैं ट्रीटमेंट और इलाज। कुछ मिनट की हिचकियाँ स्वतः ही ठीक हो जाती हैं, लेकिन अगर हिचकी बहुत ज़्यादा हो तो इसका उपचार किया जाना चाहिए। इस हेतु घरेलू उपाय किए जा सकते हैं, जैसे नंबर 1, ठंडा पानी पीना चाहिए अथवा ठंडी पानी के गरारे किए जा सकते हैं, या बर्फ़ का टुकड़ा मुंह में रखकर चूसना चाहिए, जिससे माइंड डिस्टर्ब होगा और हिचकी आना बंद हो जाएगी। ठंडे पानी को आगे की ओर झुककर एक यानी कि घुट कर पानी पीने से हिचकी बंद हो सकती है। दूसरा इलाज, इसके अलावा गहरी सांस लें और सांसों को थाम कर रखा जाए। मुंह व नाक से सांस बाहर न निकल जाए, इससे ब्लड में CO2 की मात्रा बढ़ जाती है, जिसकी वजह से माइंड डिस्ट्रैक्ट होता है और हिक्कप्स बंद हो जाती है। इस क्रिया को 3 से 4 बार दोहराया जा सकता है। अगला, 1 चम्मच शुगर मुंह में लेकर 5 सेकंड तक मुंह में रखें और 1 गिलास पानी के गटक जाएं। इससे वेगस नर्व स्टिमुलेट होती है और हिक्कप्स बंद हो जाती है। लेकिन अगर घरेलू उपाय करने से आराम न मिले तो एलोपैथिक ट्रीटमेंट भी दिया जाना चाहिए। सिरप एसिस्कैन 2 ढक्कन 3 से 4 बार दी जा सकती है। टैबलेट डोटिकांड 80 mg सुबह शाम दी जा सकती है, ताकि हिक्कप्स की वजह से पेट में तकलीफ़ ना हो। इसके अलावा मसल्स रिलैक्सेंस के रूप में टैबलेट लायोफेन, जिसमें फार्मूला बैक्लोफेन 10 mg होता है, सुबह शाम दी जा सकती है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे हमारे आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन या सूचना आपको सबसे पहले मिलती रहे। धन्यवाद।